अयो इतना नाजुक, इतना सॉफ्ट, इतना डिलीशियस, इतना वो क्या बोलते धनिया, क्या बोलते हैं उसको भैया लचीला। हाँ, इतना लचीला है। खाली दूध ही दूध, मतलब क्या है, मुंह में डालेगा ना इसे पूरा घुल जाएगा और बहुत अच्छा स्वाद आता है। सच्ची बता रहा है। और इसको कोई भी बना सकता है। देखो सबसे पहले 2 तपेला लेने का, मतलब पतीला लेने का, उसमें 2 कप दूध, उसमें 2 कप दूध, दोनों में बराबर करने का सब कुछ। अभी 2 कप दूध मतलब 5 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, इसमें भी उतना उसमें भी उतना। अभी इसमें 5 टेबल स्पून चीनी, उसमें भी उतना ही। पर दोनों में डिफरेंस क्या है, इसमें जाएगा 2 चम्मच कोको पाउडर। देखो अभी इसमें क्या है, आप लोग 2-2 बूंद इसमें वेनिला एसेंस भी डाल सकते हैं। ये सबको अच्छे से मिक्स करने का। अभी हाई फ्लेम पे ये दोनों को एक साथ गैस पे पकाने का। जैसे जैसे गर्म होगा ना ये गाढ़ा होगा, और जैसे ही गाढ़ा होगा ना इसको मोल्ड में डालने का। पहले थोड़ा डाल के इसको अच्छे से थपथपाने का, फिर